दोस्तों आज मेरा छोटा भाई जब हेलीकॉप्टर कुरकुरे का पैकेट खाते खाते घर आ रहा था तब उसे इसके अंदर से एक खिलौना हेलीकॉप्टर मिल जाता है और इसे देखकर वो खुश हो जाता है और नाचने लगता है और नाचते नाचते उसका दिमाग में एक आइडिया आता है और जल्दी से भागकर दुकान चला जाता है और बहुत सारे हेलीकॉप्टर कुरकुरे का पैकेट लेकर मेरे पास आता है और मुझे खुलने को कहता है। तो चलो गाइज हम इसे एक एक करके खोल लेते हैं। तो जैसे ही हमने पहला वाला पैकेट खोला तो उसके अंदर हमें एक खिलौना एरोप्लेन मिल गई और जैसे ही हमने दूसरा वाला पैकेट खोला तो उसके अंदर से हमें एक खिलौना साइकिल मिल जाता है। लास्ट वाला पैकेट में हमें क्या मिलेगा वो देखने से पहले वीडियो को एक लाइक देकर चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो गाइज लास्ट वाला पैकेट में हमें एक खिलौना डायनासोर मिल जाता है।